गाइस, गुड मॉर्निंग। तो कैसे आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो गाइस, आप सबका मेरे ब्लॉग में स्वागत है। तो गाइस, आज है मेरी कज़िन की शादी, तो वहाँ जा रहे हैं हम। तो मिलते हैं, बाय बाय। गाइस, तो निकल पड़े हम लोग। देखे आए हैं ब्रेकफास्ट करने। गाइस देखिए, मैंने तो ब्रेकफास्ट कर लिया। ये आए हैं ब्रेकफास्ट करने। लेट आए हैं, 11 बजे ब्रेकफास्ट होता है इनका। ये देखिए क्या, ये है पूरा घर शादी वाला। ओ गॉड, ये डेकोरेशन सब गिर चुका है। अभी इसके ऊपर 2-3 फ्लोर और है, वहाँ नहीं चढ़ सकती, हिम्मत नहीं है। गाइस, तो वह शादी वाले घर से मैं आ गई थी अपने घर पे। तो नहा धो के अब हो गई हूँ मैं रेडी। अब मैं जा रही हूँ ऊपर वापस शादी वाले घर पे। तो गाइस मिलते हैं। गाइस तो देखिए, बारात जा रही है गाइस, बारात जा रही है गाइस। तो ठीक है, नाचते हैं, बाद में दिखाते हैं, बाय। तो बारात जा रही है निकल के। कहाँ जा रही जीजुन? घूमने? हाँ जी। ओह हाँ जी, ये देखिए गोडिल है, ये सब देखे। ये भाभी है हमारी, आज आई हैं लद्दाख से। बाकी लोग वहाँ रुके हुए हैं। ये लो, हाय, मेरी बुज्जी को सब्सक्राइब करो। मेरी बुजी को लाइक और सब्सक्राइब कर दो। ओह गॉड, नहीं तो थप्पड़ पड़ेगा। अब नहीं तो थप्पड़ पड़ेगा, देखा, नहीं तो थप्पड़ पड़ेगा गाइस। ये देखिए गाइस, तो हम लोग पहुंच गए अपने लोकेशन पे दूल्हा दुल्हन को लेने। ये देखिए, ये हैं भैया और भाभी। महाराष्ट्र से पूरा छुट्टी होता है महाराष्ट्र जैसे। बाकी लोग कुछ खा पी रहे हैं, बैठे हैं आराम से, गप्पे शप्पे चल रही हैं। तो वहाँ से वापस आ चुके हैं।
집에 너무 많아. गाइस पहुंच चुके हैं घर पे, एंट्री मार लिया। देखिए ये सब मेरे कजिन्स है गाइस, ये सब। अब मैं जाऊंगी नाचने। बाय गाइस। तो देखिए निकल चुके हैं दूल्हा दुल्हन। ठीक है गैस, ये जहाँ जा रहे हैं हम भी वहाँ जा रहे हैं नाचते हुए। बाय। इसको बोलते हैं थॉम। तो गाइस फाइनली शादी वाले घर से मैं पहुंच चुकी हूँ घर पे, और मैंने कर लिया है चेंज। अब ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। आई होप आपको मेरा ये ब्लॉग अच्छा लगेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। बाय बाय, गुड नाइट। मिलते हैं कल के ब्लॉग में। बाय।